وإلى من يدعهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا خاتم النبيين معزز سامعین حاضرین اللہ کے فضل و کرم سے آج ہم جو درس قرآن بیان کرنے جا رہے ہیں یہ درس نمبر 249 ہے اور گزشتہ نشست کے اندر آپ کے سامنے جو آیات بیان کی تھی ان کا جو موضوع تھا وہ تھا حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے متعلق ہم نے بیان کیا اور کل حضرت لوط علیہ السلام کے پورا واقعہ آپ کے سامنے بیان ہوا تو آج آیت نمبر 84 آپ کے سامنے پڑھی ہے اور اس پورے رکوع کا جو موضوع ہے وہ ہے حضرت شعیب علیہ السلام کا حضرت شعیب علیہ السلام کے امت کا جو واقعہ ہے انشاءاللہ وہ تفصیل سے بیان کیا جائے گا تو آیت نمبر 84 اللہ فرماتا ہے وَإِلَىٰ مَدْيَنَا أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اللہ فرماتا ہے کہ اور مدین کی طرف ہم ان کے ہم قوم شعیب کو بھیجا دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جگہوں کے حساب سے لوکیشن کے حساب سے مختلف انبیاء کو بھیجا اور ہر نبی کے اپنے اپنے مقامات ہیں کسی کو ملک شام بھیجا کسی کو عرب بھیجا کسی کو افریقہ بھیجا کوئی ہند میں تشریف لایا تو نبیوں کے مختلف مقامات ہیں تو قرآن نے ان کی لوکیشن کو بڑی اہمیت دی ہے کیونکہ تبلیغ کے لیے جگہ کا موضوع ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے تو اللہ رب العزت نے انبیاء کو ایسے مقامات پر بھیجا جہاں پر ماحول نہیں تھا جہاں دینی شعور لوگوں میں نہیں تھا جہاں پر لوگ شرک کے اندر بت پرستی کے اندر اور برائیوں کے اندر شدت پسندی کا شکار تھے فنڈامنٹلسٹ تھے برائیوں کے اندر تو دیکھیں ایک قاعدہ اور اصول ہے کہ اللہ رب العزت مبلغ کو ایسی جگہ پر بھیجتا ہے جہاں پر اس کے ظرف کے مطابق لوگ ہوتے ہیں تو نبیوں کا ظرف اور صبر سب سے اعلیٰ ہوتا ہے تو جہاں قوم جتنی بگڑی ہوئی تھی وہاں اللہ رب العزت اپنے انبیاء کو ان کے بگاڑ کے حساب سے بھیجتا ہے تاکہ انبیاء ان کی اصلاح کریں اور جہاں پر اولیاء اللہ کی ضرورت ہوتی وہاں اولیاء اللہ جاتا تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے مدین کی طرف ان کے ہم قوم شعیب علیہ السلام کو بھیجا اس کے بعد کیا وہ فرمایا قال یا قومی عبد اللہ ما لکم من الہ غیرہ اب جب حضرت شعیب علیہ السلام اس قوم میں تشریف لے گئے تو شعیب علیہ السلام نے سب سے پہلے توحید کی دعوت کی کہا کہ میری قوم اللہ کی عبادت کرو اچھا مدین کے بارے میں آپ بتا دوں کہ ابراہیم علیہ السلام کے تین بیٹے تھے ایک کا نام تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان سے جو بڑے بھائی تھے وہ تھے حضرت اسحاق علیہ السلام تو حضرت اسحاق علیہ السلام کی جو جنریشن ہے جو نسل ہے وہ بنی اسرائیل ہے اسحاق علیہ السلام کے بیٹوں میں حضرت یعقوب علیہ السلام آئے یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں میں حضرت یوسف علیہ السلام اور پھر یوسف علیہ السلام سے نسل در نسل انبیاء آتے رہے تو یہ جو سلسلہ تھا جو اسحاق علیہ السلام سے ابراہیم علیہ السلام کی نسل کا جو سلسلہ تھا یہ بنی اسرائیل ہے اور سرکار ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں تشریف لائے تو ہم بنی اسماعیل ہیں اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کے بعد ایک اور اولاد ابراہیم علیہ السلام کی جن کا نام تھا مدین تو یہ مدین جو ہیں ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں لیکن اب یہاں تو بستی کا نام قرآن مدین بتا رہا ہے تو یاد رکھیں انبیاء کے ناموں پر بھی بستیاں آباد ہوئی ہیں اور انبیاء کی اولاد کے ناموں پر بھی بستیاں آباد ہوئی ہیں تو چونکہ اس قبیلے کا تعلق ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے مدین سے تھا اور مدین نبی نہیں تھے لیکن نبی کے اولاد تھے تو اس بستی کا نام ہی مدین پڑ گیا یا پھر ایک قول یہ ہے کہ مدین کی جو اولاد تھی ان کی وجہ سے اس جگہ کا نام مدین پڑ گیا تو مدین کے اندر اللہ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا انہوں نے جانے کے بعد سب سے پہلی جو دعوت دی وہ یہ تھی کہ میری قوم اللہ کی عبادت کرو اس کے بعد اچھا ایک اصول اور سمجھ لیں
ये उसूल मैं इसलिए बताता रहता हूँ ताकि हमें समझने में आसानी हो, दीन समझने में, फहम दीन हासिल करने में हमारी बेदारी हो। तो सबसे बड़ी जो दावत होती है वो दावत तौहीद है जो अल्लाह ने अपने नबियों के जरिए दिलवाई, और तौहीद के बाद दूसरा पैगाम नबियों की तबलीग का, नबियों के पैगाम का वो होता है जो वक्त की ज़रूरत हो। तो शुएब अलैहिस्सलाम की कौम में जिस बुराई का रिवाज था वो ये थी कि नाप तोल में ये बड़ी कमी करते थे, यानी कोशिश करते थे कि जो चीज़ बेची जा रही है उसका वजन कम से कम लगाएं और पैसे पूरे लें। तो नाप तोल में ये कौम बड़ी करप्शन का शिकार थी और इनकी करप्शन बहुत उरूज पे जा चुकी थी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनकी इस्लाह के लिए शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा। अब देखें आगे फरमाया, वला तनकुसुल मिकयाल वल मीज़ान इन्नी अराकुम बिखैर व इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन मुहीत। अब शुएब अलैहिस्सलाम ने इनके सामने जो नुक्ता नजर रखा वो ये था कि फरमाया कि अल्लाह की इबादत करो और उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, और नाप और तोल में कमी ना करना, नापने में और तोलने में करप्शन नहीं करना। आप जरा देखें ये तारीख का वाकया है शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का, जब नाप तोल में वो कमी कर रहे थे। और आज अगर हम अपनी बात करें, इस दौर की बात करें, तो बताएं कौन से बाजारों में नाप तोल में कमी नहीं हो रही, सब जगह हो रही है। दूध में मिलावट है, घी के अंदर मिलावट, हर चीज में मिलावट है। लेकिन बात यह है कि शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने उनकी बात नहीं मानी, उन पर अजाब आ गया और सब के सब हलाक हो गए। लेकिन हम क्यों बचे, मैं जरा सोचें, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें मोहलत दे रहा है। आज तौबा कर लें, कल तौबा कर लें, गुनाहों से बाज आ जाए, करप्शन उरूज पर है। तो पता लगा कि पहले की जो कौमें थी करप्शन की वजह से वो भी हलाक हो गई, और अल्लाह ने उनकी तरफ भी बाकायदा नबी भेजे, फरमाया अल मिकयाल वल मीज़ान, नाप और तोल में कमी ना करना। फिर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे तुम पर इस बात का डर है कहीं तुम पर अजाब ना आ जाए। उसके बाद अगली आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ये इसकी अगली आयत है, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वया कौमी औफुल मिकयाल वल मीज़ान बिल क़िस्त वला तबख़सुन नास अशियाअहुम वला तग़सौ फिल अर्ध मुफ़सिदीन बकियतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुक़मिनीन वमा अना अलैकुम बिहफ़ीज़। फरमाया और ए मेरी कौम, अब दूसरी बात भी सुन लें, फरमाया ए मेरी कौम इंसाफ के साथ नाप और तोल को पूरा करो, नाप और तोल में जो इंसाफ का तकाजा है उसे पूरा करो, जो चीज़ जितनी बन रही है उसके हिसाब से बेचो। उसके बाद फरमाया कि और लोगों को उनकी चीज़ घटा कर ना दो और ज़मीन में फसाद मचाते ना फिरो, और जो बच रहा है वो तुम्हारे लिए बेहतर है, तुम्हें यकीन और तुम और मैं तुम पर निगहबान। अब शुएब अलैहिस्सलाम ने दो तीन बातें यहाँ पर और रखी, पहली बात कि नाप तोल में कमी नहीं करनी, और दूसरा ज़मीन में फसाद ना फैलाओ। क्यों भाई, वजह क्या है? क्योंकि करप्शन फसाद की असल जड़ है, जहाँ करप्शन होती है वहाँ मेरिट नहीं होता। जहाँ पर नाप तोल में कमी की जाती है तो जिसके साथ कमी होगी वो भी अपनी अपना नुकसान नहीं पूरा करेगा, तो वो जहाँ पर नुकसान पूरा करेगा वो भी करप्शन करेगा। तो करप्शन एक जगह से निकलकर दूसरे इदारे में जाती है, एक करप्शन एक जगह रुकती नहीं है, यह आगे बढ़ती रहती है। तो करप्शन से क्या होता है, फसाद होता है, बददियानती से, नाप तोल में कमी से फसाद वाक़ होता है। तो अल्लाह ने फरमाया कि नाप तोल में कमी करके ज़मीन पर फसाद ना फैलाओ, फिर फरमाया कि जो बच जाए वो तुम्हारे लिए बेहतर है। जब इंसान नाप और तोल को पूरा करेगा उसमें कोई इजाफी चार्ज नहीं लेगा, जितना पैसा बन रहा है उतना अपने कस्टमर के ऊपर लागू करेगा, अब उसके बाद जो पैसा बचेगा वो हलाल और तैयब है। याद रखें, चीज़ हलाल और तैयब होनी चाहिए, क्योंकि हलाल आमदनी में ही बरकत है, हराम में बरकत नहीं है, हराम जितना आ जाए बरकत नहीं होती, हलाल में अल्लाह ने बरकत रखी। फरमाया वमा अना अलैकुम बिहफीज, और फरमाया कि मैं तुम पर निगहबान हूँ। उसके बाद अल्लाह ताला अगली आयत में फरमाते हैं, सारी आयतें ऐसी हैं जिनका मफहूम बड़ा वाज़ है। फरमाया कालू या शुएब अस्सलातुका तअमुरुका अन नतरुक मा यअबुदु आबाउना औ अन नफअला फी अम्वालिना मा नशा इन्नकल अंतल हलीम और रशीद। फरमाया अब देखें शुएब अलैहिस्सलाम की कौम, जब शुएब अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया तो उनका जवाब क्या था, कहने लगे ए शुएब, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें यह हुक्म देती है कि हम अपने बाप दादा के खुदाओं को छोड़ दें? अब देखें यहाँ पर एक इल्मी बात आपको बता दूँ कि बास नबी ऐसे थे जिनको अल्लाह ने जंग का हुक्म दिया कि अगर कौम बास ना आए तो उनसे जंग करो, उनसे लड़ो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ये वो अंबिया हैं जिनको हुक्म था
कि कौम के खिलाफ जिहाद करो, अगर ये बास ना है तो इनसे जंग करनी पड़े तो जंग भी करो। लेकिन बास अंबिया ऐसे थे जिनको जंग की इजाजत नहीं थी। तो मुफसरीन लिखते हैं कि उन नबियों में हजरत शुएब अलैहिस्सलाम भी थे, अल्लाह ने जंग की इजाजत आपको नहीं दी। कहा हत्तल इम्कान, इनको समझाओ। अब शुएब अलैहिस्सलाम का तरीका क्या था? इनका तरीका यह था कि रात भर नमाज पढ़ते थे और कयाम में खड़े रहते, और जब दिन होता तो दिन के बाद इनकी तबलीग शुरू हो जाती। ये बाजारों में जाते, लोगों के पास जाते, लोगों को समझाते, अच्छाई का हुक्म देते। जो बदकिस्मती से आज हमने छोड़ दिया, हम सिर्फ यह समझते हैं कि दीन इस चीज का नाम है कि हम मस्जिद में आ जाएं, नमाज पढ़ लें, रमजान आ जाए तो रोजा रख लें, अगर हज फर्ज हो जाए तो हज कर लें। याद रखें, उम्मत मुस्लिमा की तबाही की यह वजह नहीं है कि लोग इबादत नहीं करते। इबादत तो लोग बहुत ज्यादा करते हैं, हमारी मस्जिदें भरी पड़ी हैं, लोग मस्जिदों में कसरत से आ रहे हैं, नमाजें निकलती हैं तो अफसोस भी करते हैं, पछताते भी हैं, इबादत की कोई कमी नहीं है। लेकिन कमी किस चीज की है? फुकदान किस चीज का है? फुकदान है मामलात का, लेन देन का। शरीयत हम पर दो तरह के उमूर लाजिम करती है, एक है इबादत और दूसरा है मामलात। इबादत वो होती है जो बंदे और रब के दरमियान है। नमाज पढ़ना है तो ये बंदे और रब का मामला है, बंदे बंदे के दरमियान का मामला नहीं है। अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता तो कानून उसको सजा नहीं देगा, अगर कोई नमाज नहीं पढ़ता तो एक हद तक उसको समझाया जाएगा नमाज पढ़ लो, नहीं मानेगा तो अल्लाह पे छोड़ देंगे, क्योंकि नमाज बंदे और अल्लाह का मामला। लेकिन दूसरी जो चीज है वो है मामलात, लेन देन, जिसमें एक बंदे का दूसरे से मामला होता है, एक बंदा दूसरे से कोई ना कोई डीलिंग कर रहा होता है, और असल शनाख्त असल पहचान यहीं पर ही होती है। बहुत से लोग यहीं धोखा खा जाते हैं, वैसे बड़ी सच्चाई की बातें करते हैं लेकिन जब उनसे लेन देन किया जाए तो पता लग जाता है कितने खरे और कितने खोटे हैं। इसीलिए हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक फरमान जो हजरत क़िबला क़ारी साहब रहमतुल्लाह अलैह अक्सर सुनाते थे वो ये कि आदमी की नमाज रोजा देखकर उस पर एतबार नहीं करो। ये बड़े काम की बात है, इसको जरा समझे और इसको तजुर्बे में लाए कि आदमी की नमाज रोजा देखकर उसे उस पर भरोसा नहीं करो, उस पर एतबार नहीं करो, क्योंकि आदमी की पहचान नमाज रोजे से नहीं होती। तो आदमी की पहचान किससे होती है? हजरत अली फरमाते हैं कि आदमी की पहचान लेन देन से होती है, मामलात से होती है। अब हमारे यहाँ लोग क्या करते हैं, हमने देखा एक मस्जिद का पंच वक्ता नमाजी है, बहुत बड़ी उसकी दाढ़ी है, पांचों वक्त मस्जिद में आता है, उसने उधार मांगा, उसको उधार दे दिया। अब हमने तो ये देखा था कि भाई उस नमाजी इंसान है और परहेजगार है, कोई बात नहीं, मामला का खरा होगा। अब क्या हुआ कि उसको उधार दे दिए और उसे टाइम फिक्स कर लिया कि भाई वक्त पर उधार वापस कर देना। अब जब वो शख्स रुला देता है उधार लेने के बाद हाथ ही नहीं आता या हमेशा बहाना करता है, तो फिर क्या होता है कि ऐसे लोग सारे ही नमाजियों को बुरा बोलते हैं और कहते हैं कि भाई ये नमाजी होते ही बुरे हैं, ये होते ही झूठे हैं, ये मौलवी हजरात होते ही ऐसे हैं। इस तरह के कमेंट्स पास करते हैं, जब एक पर भरोसा कर लेते हैं उनका भरोसा टूट जाता है। तो ये उसूल हमेशा याद रखें, सिर्फ जाहिरी इबादत इंसान की पहचान नहीं कराती, इंसान के खरे या खोटे होने का जो असल जो पैमाना है, जो असल मेजरमेंट है, वो है लेन देन, हिसाब किताब। एक शख्स मस्जिद में नमाज पढ़ता हुआ नजर आएगा, अब उसी की दुकान पे जाके आप देखें वही करप्शन कर रहा है। आपको एहसास होगा कि यहां तो ये पंच वक्ता नमाजी है लेकिन यहां पर करप्शन कर रहा है। तो लोगों ने अपनी मेंटेलिटी, लोगों ने अपनी सोच ये बना ली कि भाई हमें किसी तरीके से कमाना है। एक साहब कहने लगे कि सिर्फ नमाज रोजे से कोई कुछ होता है, हमें अपने बाल बच्चों का पेट भी तो पालना है। अगर हम मिसाल के तौर पर ईमानदारी से काम करने लगे तो हमारे बच्चे तो भूखे मर जाएंगे। तो बात ये थी, इनको यही कहा गया कि आपका अल्लाह पे भरोसा नहीं है। अब एक तरफ नमाज भी पढ़ते हैं और दूसरी तरफ आप ये दीन पर इल्जाम भी लगा रहे हैं कि अगर आपने रिश्वत नहीं ली, अगर आपने करप्शन नहीं की, अगर आपने लोगों के साथ चीटिंग नहीं की तो आपके बच्चे भूखे मर जाएंगे, क्यों भाई? अल्लाह ने रिस्क का वादा नहीं करा। कुरान पढ़े, इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे इंसान पर बड़ी हैरत होती है। फरमाते हैं, मैंने कुरान में सिर्फ एक जगह ये पढ़ा कि शैतान इंसान को रिस्क की तंगी से डराता है, सिर्फ एक जगह मैंने पढ़ा, और 29 जगह या गालिबन 19 जगह मैंने ये पढ़ा कि रिस्क का जिम्मा अल्लाह ने लिया है, 29 जगह मैंने ये पढ़ा। तो फरमाते हैं कि ये आयत पढ़कर मैं सोच में पड़ गया और इंसान पर बड़ी हैरत हुई कि इंसान को शैतान की तो एक बात पे बड़ा यकीन है कि रिस्क की तंगी ना हो जाए, और 29 जगह जो अल्लाह फरमा रहा है कि रिस्क का जामिन मैं हूं, उसको अल्लाह पे एतबार नहीं है। हाय अफसोस इंसान, तेरी सोच पर, तेरी मेंटेलिटी के ऊपर अफसोस है कि तू अल्लाह पे भरोसा नहीं कर रहा और शैतान के एक बहकावे मार रहा है।
बात यह कि अल्लाह ताला वहां से रिस्क देता है जहां आपका गुमान भी नहीं जाता। और याद रखें, जिस दाने पर आपका नाम लिखा अल्लाह ताला देगा। मेहनत से कभी जानना छोड़ा। एक बुजुर्ग थे, उन्होंने इरादा किया कि भाई मैं बाहर जाके कमाऊंगा, मैं अपने शहर से बाहर निकलकर रोजी कमाऊंगा। अब उनके साथ एक अजीब वाक्य हुआ। वो अपने शहर से बाहर निकले तो उन्होंने एक जख्मी कबूतर देखा। एक कबूतर है जख्मी, उसके परवर कटे हुए थे और वो जमीन पे बेचारा पड़ा हुआ था। उसको देखकर वो रुक गए और काफी देर तक उसको देखते रहे कि भाई इसको खिलाता कौन है, आज ही मैं देखूंगा ये कबूतर जो जख्मी पड़ा हुआ है, ये उड़ तो नहीं सकता, तो यकीनन इसको कोई खिलाता तो होगा ना, जब भी तो जिंदा है। काफी देर आपने इंतजार करा तो देखा एक सेहतमंद कबूतर उड़ते हुए आया और उसकी चोंच में कुछ दाने थे और उसने उस जख्मी कबूतर को खिलाना शुरू कर दिया। और ये देखकर पूरा मंजर, अच्छा वो उस कबूतर ने खिलाया, फिर वो दोबारा उड़ गया, फिर दोबारा आया, फिर उसको दोबारा खिलाया, फिर वापस चला गया, फिर दोबारा खिलाया। जब वो जख्मी कबूतर सहर हो गया ना, उसके बाद वो कबूतर वापस नहीं आया। ये देखकर आप उठे, सामान वापस लिया और अपने शहर वापस आ गए। अब आपके दोस्तों ने जब देखा, अच्छा पहले का रिवाज था जाने से पहले मुलाकात करते थे, तो आप अपने दोस्त से मुलाकात कर चुके थे, तो उनके जहन में ये था कि कमाने के लिए जा चुके। अब जब वापस आए शहर में, वापस देखा तो हैरान हुए, पूछा सब खैरियत, वापस कैसे आ गए? तो कहने लगे कबूतर को देख के वापस आ गया। कहा कौन सा कबूतर? पूरा वाक्य बता दिया कि रास्ते में एक जख्मी कबूतर था। तो उन्होंने बड़ी पते की बात की, बहुत समझने वाली बात की। कहा जब उन्होंने बात की ना कि जब अल्लाह ताला एक जख्मी कबूतर को रिस्क दे सकता है तो मुझे अपने शहर में रहते हुए क्या रोजी नहीं दे सकता, ये सोच के मैं वापस आ गया। तो आपके दोस्त ने जवाब दिया, कहा कि बात यह है कि तुम्हारी सोच पर अफसोस है, तुमने रिस्क के मामले में उस जख्मी कबूतर को ही देखा, तुमने ये नहीं देखा कि एक सेहतमंद कबूतर भी था जो उड़कर दाना खुद भी खा रहा था और उसको भी खिला रहा था। तो तुमने मिसाल उस जख्मी कबूतर को क्यों बनाया, उसको क्यों नहीं बनाया जो खुद भी खा रहा था और उसे भी खिला रहा था, मिसाल तो उसको बनाना चाहिए था। तो ये सोचकर आपने अपना इरादा वापस किया और दोबारा चले गए। तो आप जरा सोचें कि इंसान अपनी सोच को कितना छोटा कर लेता है। अल्लाह ताला हमें रिस्क देना चाहता है, लेकिन हम समझते हैं कि हमारा रिस्क उसी वक्त अच्छा होगा जब करप्शन करेंगे, जब बददियानती करेंगे, जब रिश्वत लेंगे, जब किसी के साथ चीटिंग करेंगे और जब किसी का उधार लेकर रख लेंगे, तभी रिस्क में बरकत होगी, अदरवाइज बरकत नहीं है। याद रखें, बरकत का जो लफ्ज है, बरकत का मतलब हरगिज़ ज्यादती नहीं होता। बरकत का मफहूम ये होता है कि कम चीज यानी थोड़ी चीज काफी हो जाए। एक थाल के अंदर हद से 5 आदमी खा सकते हैं, लेकिन खाने वाले ज्यादा हो, 10 लोग बैठ जाएं थाल के अंदर और सभी शेयर होके खा लें, तो ये बरकत है। ये बरकत का असल मफहूम है। तो शुएब अलैहिस्सलाम की कौम की जो एक गलत फहमी थी, उनका जो एक मिसकॉन्सेप्शन था, वो ये था कि अगर हम नाप तोल में कमी नहीं करेंगे तो भूखे मर जाएंगे, हमारी औलाद भूखी रह जाएगी। तो उन्होंने शुएब अलैहिस्सलाम को एक बात कही और कहा कि शुएब, कि आपकी नमाज हमें यह सिखाती है कि हम अपने बाप दादा के खुदाओं की मुखालफत करें, और दूसरा कि हम अपने माल को अपनी मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल ना करें, कि आपकी नमाजें हमें आपको ये तालीम देती है और आप तो बड़े अकलमंद थे। ये शुएब अलैहिस्सलाम को उन्होंने टॉन्ट करा कि आप तो बड़े अकलमंद थे। अब देखें अल्लाह ताला की तरफ से इसका जवाब क्या आया। قال يا قوم ارايتم ان كنتم على بينه من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب। अब देखें कितना खूबसूरत जवाब दिया। अल्लाह फरमाता है कि शुएब अलैहि सलाम ने फरमाया, ए मेरी कौम, भला बताओ अगर मैं अपने रब की तरफ से एक रोशन दलील पर हूं और उसने मुझे अपने पास से अच्छी रोजी दी हो, तो और मैं नहीं चाहता कि जिस बात से मैं तुम्हें मना करता हूं खुद उसके खिलाफ करने लग जाऊं, तो मैं तो सिर्फ इसलाह चाहता हूं जो मुझसे हो सकती है और मेरी तौफीक अल्लाह की मदद से है। कितना खूबसूरत जुमला है, वमा तौफीकी इल्ला बिल्ला। नमाज पढ़ ली तो तौफीक किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से। सख्त गर्मी में रोजा अगर रख लिया भूख प्यास बर्दाश्त करके, तो तौफीक किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से। अगर हलाल रिस्क अपनी मेहनत के साथ, खून पसीने के साथ हासिल कर लिया, तो तौफीक अल्लाह की तरफ से। कोई ये ना समझे कि ये मेरी मेहनत का नतीजा है, कोई ये ना समझे कि मैंने हाथ पांव चलाए तो ये कामयाबी हुई। नहीं, ये जुमला अक्सर पढ़ा करें, वमा तौफीक इल्ला बिल्ला। कोई भी अच्छा काम करें, वमा तौफीक इल्ला बिल्ला। आपकी वजह से किसी की इस्लाह हो गई, वमा तौफीक इल्ला बिल्ला। बड़ा खूबसूरत जुमला है। ये कुरान के जो सेंटेंसेस हैं, ये हमें अपनी जुबानों पर लाने चाहिए, ये अक्सर मौके पर पढ़ने चाहिए। जैसे एक जुमला है, हसबुनल्लाहु व निमल वकील। इंसान कहीं भी मुसीबत में फंस जाए, जहां उसका कोई मददगार भी नजर ना आए, तो ये आयत पढ़ने, अल्लाह ताला गैब से आपकी मदद करेगा।
हसबुन अल्लाह व निमल वकील। कितनी प्यारी आयत है ना कि मुझे अल्लाह ताला काफी है। अगर आप 100 दुश्मनों में भी फंस जाएंगे और अकेले अपने आप को महसूस करेंगे तो ये आयत आपका सहारा बन जाएगी। हसबुन अल्लाह व निमल वकील, अल्लाह ताला आपके दिल में ऐसी तस्कीन डालेगा कि आपको दुश्मनों की दुश्मनी का एहसास नहीं होगा। कभी अगर हो तो इसका तजुर्बा करके देखिएगा, ये बुजुर्गों ने बकायदा लिखा। उसके बाद देखिए अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाता है, ये शुएब अलैहिस्सलाम के बारे में पूरा रुकू है। अल्लाह फरमाता है, वया कौमी ला यजरिमन्नकुम शिक्काकी अन युसीबकुम मिस्ला मा असाबा कौमी नूहिन औ कौम हूदिन औ कौम सालिह वमा कौम लूतिन मिनकुम बिबईद। फरमाया ए मेरी कौम, मेरी मुखालफत से तुम ये ना करो, और ए फरमाया कि ये ना करो कि तुम पर भी इस तरह का अजाब आ पहुंचे जो नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर आया, या हूद अलैहिस्सलाम पर, या सवाल अलैहिस्सलाम की कौम पर आया, और लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर आया। अगर तुम अपनी मनमानी से बाज नहीं आए तो अल्लाह ताला तुम्हें अजाब देगा। फिर फरमाया देखें अगली आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वस्तगफिरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैही इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद। फरमाया और अपने रब से माफी चाहो और उसकी तरफ रुजू करो, बेशक मेरा रब बड़ा मेहरबान और मोहब्बत वाला है। यहां पर अल्लाह की एक सिफत आई वदूद, फरमाया इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद। ये कुरान पाक में पहली जगह पर यह नाम आया वदूद। तो वदूद अल्लाह की सिफत है और इस सिफत का मतलब है मोहब्बत करने वाला। तो अगर कोई कसरत के साथ या वदूद पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी तरफ मुतवज्जे होता है, और ये पढ़ने से बहुत सारे इंसान के मसाइल हल हो जाते हैं। अल्लाह ताला ने अपने अस्मा को फरमाया अस्मा अल हुस्ना, अल्लाह के तमाम नाम अच्छे हैं, तो इन नामों से अल्लाह की मदद हासिल किया करो। या रहमान या रहीम बड़ा मुजर्रब वजीफा है। तो ऐसे ही या वदूद, अगर इंसान चाहता है कि उसकी मुश्किल आसान हो और अल्लाह की तवज्जो उसको मिले तो या वदूदों का वर्त करे, इंशाल्लाह अल्लाह ताला गैब से उसके दरवाजे खोलेगा। फिर फरमाया قال يا قوم ارحتي اعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا ان ربي بما تعملون محيط। फरमाया ए मेरी कौम, तुम पर मेरे कुंबे का दबाव अल्लाह से ज्यादा है और उसे तुमने अपनी पीठ के पीछे डाल रखा है, बेशक जो कुछ तुम करते हो सब मेरे रब के बस में। यानी फरमाया कि मेरी कौम अपनी ताकत पर भरोसा नहीं करना, और ये मत समझना कि तुम्हारा खानदान बहुत बड़ा है, तुम्हारा कुंबा बहुत बड़ा है। बहुत से लोगों को होता है ना थोड़ा सा अपने खानदान का, हमारा खानदान बहुत आला है, कोई हमें हाथ नहीं लगा सकता, कोई हमें घूर नहीं सकता। खानदानी गुरूर, खानदानी तकबर, ये भी बुरी चीज़ है। बाज लोगों को इस बात में फख्र होता है कि हमारे खानदान में बड़े बड़े लोग ज़्यादा हैं, तो कोई बात नहीं, हम कुछ भी गलत करें, बदमाशियाँ करें, हमारा खानदान बड़ा आला है। तो खानदानों पर गुरूर को इस्लाम ने ख़त्म कर दिया, और ये खानदानी निज़ाम जो है ना ये इस्लाम ने दिया है, और खानदान में बराबरी है। ये हिंदुआना निज़ाम था, ये जो जात का सिस्टम था ना कि सब हिंदुओं में सबसे अफजल जात ब्राह्मण है, उसके बाद जो है ना वो खचतरी हैं, फिर शोधर हैं, फिर वेश हैं, ये जातियात का निज़ाम तो हिंदुइज्म में था, मुसलमानों में सब बराबर है, खानदानी तकब्बुर भी मना है। तो यहाँ शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा कि अपने कुंबे पर फख्र नहीं करना, ये मैं जानता हूँ तुम्हारा कुंबा बहुत बड़ा है लेकिन अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है, सबसे बड़ा तो अल्लाह है। ये खानदान भी खिलाफ हो जाते हैं, अगर अल्लाह ना चाहे तो खानदान भी तुम्हारा साथ नहीं दे सकते। उसके बाद अल्लाह फरमाता है वया कौम इमलु अला मकानतिकुम इन्नी आमिल सौफ तअलमून मन यातीहि अज़ाबुन युख्ज़ीहि वमन हुवा काज़िब वरतक़िबु इल्ली इन्नी माकुम रकीब। फरमाया ए मेरी कौम, तुम अपनी जगह अपना काम किए जाओ, मैं अपना काम करता हूँ। अब जाना चाहते हो किस पर आता है वो अजाब जिसका अल्लाह ने वादा किया, और वो अजाब जो तुम्हें रुस्वा करेगा, और कौन झूठा है, इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करो। अब कौम जब बाज ना आई तो कौम ने थोड़ी सी ढिटाई दिखाई कि आप जिस अजाब की बात करें वो लेकर आ जाए, आप जिस अजाब का हमें डरा रहे हैं वो अल्लाह से कहें कि हम पर भेजे। तो शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, इंतजार करो, वो अजाब अल्लाह की तरफ से आने वाला है। फिर फरमाया वलम्मा जाअ अमरुना नजैना शुएबा वल्लज़ीना आमनु माअहु बिरहमतिन मिन्ना। अल्लाह फरमाता है और जब हमारा हुक्म आया तो हमने शुएब और उसके साथ के मुसलमानों को अपनी रहमत से बचा लिया। तो पता लगा अजाब में नेक लोग महफूज रहते हैं। शुएब अलैहिस्सलाम तो नबी थे, इनके साथ रहने वाले सारे के सारे महफूज रहे। वाखज़तिल्लज़ीना ज़लमू सैहतु फअस्बहु फी दियारिहिम जासिमीन। अल्लाह फरमाता है और जालिमों को खौफनाक चीख ने पकड़ लिया तो सुबह के वक्त वो अपने घरों में घुटनों के बल गिर पड़े। और फरमाया के गोया वो कभी वहां रहते ही ना थे। कअल्लम यगनु फीहा अला बुदल लिमदयन कमा बाइद समूद। अल्लाह फरमाता है और खबरदार दूर हो मदियन वाले जैसे कौम समूद दूर हुई। अब इन पर अजाब ऐसा आया कि खतरनाक चिंगाड़, देखें चिंगाड़ देखें, अगर मिसाल के तौर पर आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, कभी अगर वॉल्यूम
किसी चीज का तेज हो जाए ना, एकदम आवाज दिमाग पर चली जाती, दिमाग माउफ हो जाता है। अगर कहीं पर महफिल हो रही है और ईको में थोड़ी सी आवाज लाउड हो जाए, इंसान के सर में दर्द शुरू हो जाता है। तो आप सोचें कि ये तो वो आवाज है जो हमने बनाई, जो हमारा इको सिस्टम है, लेकिन अल्लाह की तरफ से जो आवाज बतौर अजाब आ रही है उसमें कितनी वहशत, कितना खौफ और कितना डर होगा। तो एक चिंगाड़ आई जिससे सारी कौम हलाक हो गई सिवाय शुएब अलैहिस्सलाम के और आपके मानने वालों के। तो अल्लाह फरमाता है कि दूर हो जाएं ये लोग जिस तरह कौम समूद हमसे दूर हुई। फिर आखिरी आयत अल्लाह ताला फरमाता है, ये दो आयतें रह गई हैं, अल्लाह ताला फरमाता है वलकद अरसलना मूसा भी आयातिना व सुल्तान मुबीन, और बेशक हमने मूसा, और अल्लाह फरमाता है और जब हमारा, और हमने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा अपनी आयात के साथ और सरी गलबे के साथ। तो ये आज के दर्स में पूरा जो वाकया शुएब अलैहिस्सलाम का ये मैंने जिक्र किया। तो दोस्तों आज की जो महफिल का खुलासा है वो ये है कि करप्शन इंसान किसी हाल में ना करे। अगर इतना पैसा है कि बस पूरा हो जाता है और आपके पास ऑप्शन है कि करप्शन करेंगे तो इजाफी रकम आ जाएगी और आपकी ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी, तो ये आप इसको समझें कि ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है। देखें हर इंसान के साथ, आखिरी बात है, हर इंसान के साथ दो चीज़ें हैं, एक उसकी ज़रूरियात हैं और एक उसकी ख्वाहिशात हैं। तो अगर रिस्के हलाल से सिर्फ आपकी ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं, ख्वाहिशात पूरी नहीं होती, तो समझ जाएं अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, ज़रूरियात पर इक्तफा करें, ख्वाहिशात को छोड़ दें। लेकिन जब आप इस पर इस्तेकामत इख्तियार कर लेंगे तो अल्लाह गैब से इतना रिस्क आपको अता फरमाएगा कि आपकी ख्वाहिशात ख़त्म नहीं होंगे, अल्लाह ताला उनको पूरा करता रहेगा। तो ये एक नुक्ता मैंने आपको समझाया कि अगर ज़रूरियात ही पूरी हो रही हो, ख्वाहिशात ना पूरी होनी, इतना ना बच रहा हो, तो आप सब्र करें और इसको अल्लाह की तरफ से इम्तिहान समझें। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाह।